नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर वी कुमार एम होमियो रिसर्च सेंटर से और आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम जो है कफ मिक्सचर जो है वीज़ल मिक्सचर का इसका हम रिव्यू करेंगे कि यह क्या मेडिसिन काम करता है। पहले हम देख लेते हैं दोस्तों कि ये जो मेडिसिन है ये है वीज़ल मिक्सचर सिरप इसका नाम है। ये कफ सिरप है, ये वीज़ल कंपनी की आती है। ये कफ मिक्सचर है। पहले दोस्तों इसको हम जानते हैं कि इसमें कौन कौन सा कंपोजिशन मिला हुआ है। तो पहला जो इसमें दोस्तों कंपोजिशन है वो है एस्पिडोस्पर्मा। एस्पिडोस्पर्मा ये देखिए फेफड़ों पे सबसे अच्छी इसकी असर होती है और ये ऐसे भी होम्योपैथिक जो डॉक्टर्स होते हैं एस्पिडोस्पर्मा मेडिसिन को जनरली भी ऐसे सिंगल डोज में दिया जाता है। बहुत अच्छी मेडिसिन इसमें काम करती है। दूसरी है दोस्तों ये ब्रायोनियल और सूखी खांसी में बहुत अच्छी काम करती है। और तीसरी जो मेडिसिन दोस्तों ये है हाइड्रोस्टिस्कैन मदर टिंचर इसमें कॉम्बिनेशन देखिए। हाइड्रोस्टिस्कैन जो है म्यूकस मेम्ब्रेन पे इसकी असर होती है, फेफड़े की जो झिल्ली होती है उस पर ये सबसे अच्छा इसकी असर होती है दोस्तों। और तीसरी जो मेडिसिन में आयोडियम है। चौथी है एपिकॉक भी दोस्तों खांसी के लिए, और खांसी के साथ खासकर वो उसका सिम्टम ये होता है खांसते खांसते उल्टी हो जाए, इस तरह के सिम्टम में जो है एपिकॉक मेडिसिन दी जाती है। इसमें बहुत अच्छा जो है ये रिस्पॉन्स आता है। और तीसरी जो मिस्टी है जस्टिसिया एडोरोटा मेडिसिन भी जो है वो दोस्तों सबसे अच्छी असर इसके खांसी में मानी जाती है, खास करके कफ वाली खांसी जिसमें जो है कप में बहुत ज़्यादा पीला पका हुआ कफ निकलता है। इसमें जस्टिसिया एडोरोटा बहुत अच्छा काम करता है। तीसरी जो मेडिसिन जो लास्ट और दूसरी मेडिसिन दोस्तों शैम्बिगस नाइग्रा है। और सबसे लास्ट जो सेनेगा है। सेनेगा दोस्तों अगर खांसी के साथ सांस फूलने लगे आपको तो इस तरह के मेडिसिन में बहुत अच्छा इसका रिस्पॉन्स आता है सेनेगा मेडिसिन का। तो ये मैं ये दोस्तों जो है जहाँ तक मैं ही क्या है मेरे फादर भी चलाते हैं इस मेडिसिन को। और मैं जब बचपन से मुझे कभी भी कोई भी प्रॉब्लम होता है तो मैं इसी वीज़ल मिक्सचर मेडिसिन का जो है मैं यूज करता हूँ। वीज़ल मिक्सचर इसका नाम ही है सिरप का। ये वीज़ल कंपनी की आती है और कफ सिरप में मैं इससे अच्छा और भी किसी मेडिसिन को नहीं मानता हूँ। और ये सबसे बड़ी खूबी है इसके बच्चे से लेकर बूढ़े तक इसका यूज कर सकते हैं। और इसकी जो इस यहाँ तक कि मैं देखता हूँ ये तो एलोपैथिक डॉक्टर भी इसको रखते हैं अपने मेडिकल स्टोर पे। और इसकी प्राइस भी दोस्तों बहुत कम है, ऐसे 90 रुपये इसकी प्राइस है। और मैं तो इसको यूज तब से कर रहा हूँ बचपन से ही, जब इसकी प्राइस जो है 35 रुपये से आती थी, आज इसकी प्राइस 90 रुपये हो गया है। महंगाई बढ़ रही है जिस तरह से इसकी भी जो है रेट बढ़ रहे हैं, लेकिन ये सबसे अच्छी मेडिसिन खांसी के लिए मैं मानता हूँ। सबसे बेस्ट मेडिसिन खांसी के लिए ये। ऐसे जनरल भी मैं खांसी के लिए मेरी ड्रोसेरा है, जनरल भी आप ले सकते हैं। ड्रोसेरा 2 बूंद सुबह दोपहर शाम इसके साथ हल्के 1 चम्मच पानी में डाल के उसको आप पिए, बहुत अच्छा रिस्पांस मिलेगा आपको। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। ये वीज़ल मिक्सचर जो है दोस्तों बहुत इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, और आज तक किसी पेशेंट मुझे ये नहीं कहा कि दोस्तों ये काम नहीं किया। इसकी 100% इसके पीने के का तरीका जो है इसमें एक कैप दिया हुआ है, आप देख लीजिए। अब पीने का जो तरीका है दोस्तों, इसको सबसे पहले कि ये ढक्कन अगर छोटा बच्चा है तो इसमें 5 ml और 7.5 ml का और 10 ml का 3 इसमें जो है लाइनिंग बने हुए हैं। इस जो छोटा बच्चा है उसको 2.5 ml, और जो मिडिल का है जो 5 साल से 15 साल के बच्चे को उसको जो है 7.5 ml, और एडल्ट उससे ऊपर जितने भी जो हैं व्यक्ति उनको जो है 10 ml इसमें लगा हुआ है। 10 ml आप यहाँ देख सकते हैं। 10 ml की एक ढक्कन मतलब पूरा भर करके देना है। और इसको दोस्तों याद रखिएगा, इसको पीने के बाद पानी नहीं पीना है। जी हाँ, इसको पीने के बाद पानी बिल्कुल नहीं पीना है। तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबाने दें ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन तुरंत आ जाए जो भी मैं न्यू वीडियो डालता हूँ। और ऐसे ही मैं वीडियो आपको इन जो सबसे बेस्ट मेडिसिन जो प्रैक्टिकली यूज करता हूँ मैं उसमें आपको बताता रहूँगा।